हेलो एवरीवन। कई बार राइस वगैरह बनाती हूँ, आलू वगैरह बॉईल करती हूँ, वो मैं माइक्रोवेव में करती हूँ। तो मैंने सोचा कि आज मैं आपको राइस कैसे माइक्रोवेव में बॉईल होते हैं वो मैं करके दिखाऊँ। करिएगा, चलिए स्टार्ट करते हैं। ये वाला कप भर के 2 कप भर के राइस लिया है। ये वाला कप भर के 2 कप भर के पूरा फुल, और ये राइस लिया है। और इसको मैंने आध घंटे पहले गलाने के लिए रख दिया था इस बॉईल में, थोड़ा सा वाटर डाल के। अभी ये वाला वाटर मैं यूज़ में नहीं लूँगी, तो इस टाइम पे आप कितना भी वाटर डाल दीजिए। और आधे घंटे के लिए इसको धो के और ऐसे पानी में डाल के और रख। मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है, जो इसका पानी था वो निकाल दिया है। अब मैं इसमें इस राइस के अकॉर्डिंग पानी डालूँगी। तो मैंने ये 2 कप भर के राइस लिए थे, तो मैं इसमें ना 3.5 कप पानी ऐड करूँगी। तो 1 2 3 एंड बस इसमें इतना पानी ऐड करूँगी मैं, और इसकी ये लीड लगा दूँगी। तो बस को माइक्रोवेव में 10 मिनट के लिए रख दूँगी। ये मैंने इसको 10 मिनट्स के लिए माइक्रोवेव के पे रख दिया है। ये माइक्रोवेव मोड पे लगा रखा है मैंने इसको, कोई भी चेंज नहीं करा है मोड। डायरेक्ट मैंने इसमें राइस रख के और स्टार्ट कर दिया है 10 मिनट्स का टाइम देके। और 10 मिनट्स बाद मैं चेक करके आपको दिखाती हूँ। 10 मिनट्स हो गए हैं और मैंने थोड़ी देर माइक्रोवेव नहीं ओपन किया था, और मैं अब आपको ओपन करके दिखाऊंगी कि माइक्रोवेव में खाना मतलब राइस किस तरीके से कुक हुए हैं, किस तरीके से बनी है। चलिए ये मेरे माइक्रोवेव में बने हैं राइस, और मैं आपको दिखाती हूँ कितने अच्छे बॉईल हुए हैं। ये एकदम जैसे आप गैस पे बनाते हैं बिल्कुल वैसे, ये देखिए। और अभी इनको क्या है ना कि आप थोड़ी देर के लिए 5-10 मिनट के लिए इसी तरीके से बंद रहने दीजिए। बंद रहने से क्या होगा कि और जो इसमें थोड़ी बहुत भी कसर होगी ना, वो भाप में ख़त्म हो जाएगी। तो बस मैं इसको इसी तरीके से छोड़ देती हूँ 5-10 मिनट के लिए, और ठंडे होने के बाद में मैं आपको दिखाऊंगी कि ये कैसे। तो ठंडा होने के बाद ये देखिए, आप देख सकते हैं मेरे राइस जो है बहुत ही खिले खिले और अच्छे बने थे, पूरी तरह गल चुके थे। और अगर आपके यहाँ भी माइक्रोवेव है तो आप भी इस तरीके से राइस को बना के देखिए, बहुत ही जल्दी बनते हैं और बहुत ही अच्छे बनते हैं। आप ट्राई करके देखिए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिए, और मेरे चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ में। थैंक यू सो मच, बाय बाय।